الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تفارقوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یتیموں کے سلسلے میں خصوصی ہدایات اور خصوصی تعلیم فرمائی ہے. یتیم آپ جانتے ہیں اس سماج کا ایک کمزور حصہ ہے جو اپنے باپ سے بچپن میں محروم ہو جاتا ہے. جس بچے یا بچی کا باپ بچپن میں بلوغت سے پہلے وفات پا جائے اسے یتیم کہا جاتا ہے. بلوغت کے بعد یتیمی ختم ہو جاتی ہے. جب تک بچہ بالغ نہیں ہوتا تب تک ہی اسے یتیم کہا جائے گا. جب وہ بالغ ہو جائے گا تو اس کی یتیمی ختم ہو جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یدما بعد الاحتلام, احتلام کے بعد یعنی بلوغت کے بعد یتیمی نہیں ہوتی. تو بہرحال کیونکہ بالغ ہونے کے بعد وہ سمجھدار ہو جاتا ہے, معاملے کا ذمہ دار ہو جاتا ہے. اس طریقے سے بلوغت کے بعد بچی ہے تو اس کے نکاح وغیرہ کا کوئی نہ کوئی راستہ, کوئی نہ کوئی سبیل الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے. وہ سرپرستی میں آ جاتی ہے اپنے شوہر کی, اس لیے اسے اس وقت اس کی یتیمی ختم ہو جاتی ہے, اسے یتیم نہیں کہا جاتا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى. آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوال کا انداز کہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں. سوال کرنا, پوچھنا یہ علم حاصل کرنے کا بہت بڑا راستہ ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ سوال کیا کرتے تھے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. ذکر والوں سے, علم والوں سے پوچھ لو اگر تمہیں علم نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب باحیات تھے, دنیا میں موجود تھے, اس وقت ظاہر ہے کہ آپ سے بڑا علم والا کوئی نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آپ کے پاس آتی تھی اور آپ کے ذریعے سے امت کو رہنمائی ملتی تھی. صحابہ کرام آپ سے پوچھا کرتے تھے. اس سے پہلے کئی ایک سوالات گزر چکے ہیں, یسألونک عن الخمر ویسألونک ماذا ينفقون, یسألونک عن الانفال وغیرہ. بہت ساری آیتیں اس میں صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے تھے. یہاں یتیموں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ویسألونک عن الیتامى. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں, یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں. یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں یعنی یتیموں کے ساتھ کیسا تعامل ہو, ان کے ساتھ بود و باش کیسا ہو, رہن سہن کیسا ہو, یہ سوال کرتے ہیں آپ سے. قل, آپ ان سے کہیے اصلاح لهم خیر. آپ ان سے کہہ دیجئے, بتا دیجئے کہ ان کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرنا, اصلاح کرنا, ان کے مال کو بڑھانا, ان کے مال کو کام میں لگا کر کے اس کے اندر بڑھوتری کرنا جس سے ان کی مصلحت وابستہ ہے, جس میں ان کے لیے فوائد ہیں. کیونکہ وہ بچہ ہے, ابھی اسے شعور نہیں ہے. باپ کی وفات کے بعد وہ مال تو اس کا ہے لیکن وہ ابھی تصرف نہیں کر سکتا, اس کی حالت, اس کی طاقت اسے نہیں ہے. ابھی اس کے پاس شعور نہیں ہے, تمیز نہیں ہے, اس کے پاس عقل نہیں ہے اتنی کہ وہ اس مال کا صحیح استعمال کر کے اسے بڑھا سکے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اصلاح لهم خیر, ان کے ساتھ اصلاح کرنا, ان کی اصلاح کرنا, ان کے لیے ان کے مال کو سدھارنا, مال کو بڑھانا, کاروبار میں لگا کر کے یہ بہتر ہے, یہ کرنا چاہیں گے. وَإِن تُخَالِطُوهُمْ, اور اگر تم ان کے ساتھ گھل مل کر رہو, ان کے ساتھ گھل مل کر رہو, فَإِخْوَانُكُمْ, تو کوئی بات نہیں ہے, وہ تمہارے بھائی ہیں. وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ, اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ کون فساد کرنے والا ہے, کون اصلاح کرنے والا ہے. اصلاح کرنے والے کو, فساد کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو تمہیں مشکل میں ڈال دیتا, تمہیں حرج میں ڈال دیتا, یعنی یتیموں کے ساتھ گھل مل کر رہنے سے منع کر دیتا, ان کے مالوں کو کام کاج میں لگانے, کاروبار میں لگانے سے روک دیتا, ان کے ساتھ تال میل رکھنے, آپس میں تعلق رکھنے سے پورے طور پر منع کر دیتا, تو تم حرج میں آ جاتے, مشکل میں آ جاتے. اللہ فرماتا ہے ان اللہ عزیز الحکیم, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا غالب ہے اور بڑی حکمت والا ہے. دیکھیں یہ لوگ یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں, کیا مسئلہ تھا؟ یتیموں کے بارے میں ایسے بھی عرب میں بڑی سختی تھی. امام سیوطی
मशहूर ताबई मुफसिर हैं, वो कहते हैं कि अरब के लोग यतीमों के साथ बहुत सख्ती का मामला करते थे। सख्ती का मामला ये था कि वो कहते थे कि यतीम है, एक तो जुल्म का मसला था, यतीमों का माल खा जाना, हड़प कर लेना वगैरह, ये तो मामला था ही जुल्म और ज्यादती का। ये उनकी बात नहीं हो रही है, उनकी बात हो रही है जो यतीमों के साथ अच्छा सलूक करना चाहते थे, उनके माल को कारोबार में लगा करके बढ़ाना चाहते थे। ऐसे लोग जो थे, जो अच्छे लोग थे, ये यतीमों के माल के साथ बड़ी सख्ती का मामला करते थे, इस माने में कि यतीमों का हिसाब किताब बिल्कुल अलग थलग रखते थे। उनकी सवारी को इस्तेमाल नहीं करना है, उनके साथ खाना नहीं खाना है, उनके साथ ज्यादा उठना बैठना नहीं है, बस उनके माल को कारोबार में लगाया हुआ है और जो कुछ आ रहा है उसका फायदा उन्हें दिया जा रहा है। यानी इस माने में कि उनका कोई सामान इस्तेमाल हम ना करें। क्यों? इसलिए कि हम उनका सामान इस्तेमाल करेंगे तो लोग कहेंगे कि जब यतीम है, उसका सरपरस्त नहीं है, उसका बाप नहीं है, तो उस बच्चे के माल को जैसे चाहते हैं इस्तेमाल करते हैं, उसकी सवारी इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका घर इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके सामान इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके साथ इस तरीके से उनके ऊपर हावी होकर के, उनके ऊपर काबिज होकर के खा रहे हैं, पी रहे हैं, इस तरह की चीजें वो बर्दाश्त नहीं करना चाहते थे। इसलिए वो यतीमों के साथ एकदम अलग थलग का मामला, कट टू कट जिसे आजकल कहा जाता है, इस तरह का मामला रखते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयत करीमा उतारी और अल्लाह ने फरमाया कि यतीमों का मसला ऐसा नहीं है कि तुम उनके साथ इस तरह का सुलूक करो। अगर तुम उनके साथ भूल मिल कर रहो, जरूरत के एतबार से, जरूरत के मुताबिक उनके सामानों का भी इस्तेमाल करो, वो तुम्हारे सामानों का इस्तेमाल कर लें, और इस तरीके से जो एक आम समाज के अंदर मुनासिब रहन सहन होता है, इस तरह अगर भाईचारे का रहन सहन रखो यतीमों के साथ, तो इसमें कोई ऐब की बात नहीं, वो तुम्हारे भाई है। अलबत्ता उनके माल की इस्लाह करना, उनकी देख रेख करना और उनको कोई तकलीफ ना पहुंच जाए, ये इस्लाह का जो काम है ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो एक बात तो ये है इस आयते करीमा की तफसीर में कि आयते करीमा इस पस मंजर में उतरी है कि अरब के लोगों का ये रवैया था यतीमों के साथ कि उनके साथ खाना नहीं पीना नहीं, उनकी सवारी इस्तेमाल नहीं करना, उनके इसलिए ये आयते करीमा उतरी कि नहीं यतीमों के साथ इस तरह का मामला नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो रिवायत है अबू दाऊद वगैरह के अंदर और सही रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है, उसमें यह है कि वो बयान करते हैं कि जब यतीमों के बारे में, यतीमों के साथ लोगों का मिलना जुलना था, कारोबार वगैरह भी करते थे, लेकिन यतीमों के बारे में दो तीन आयतें उतरी जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी सख्ती से यतीमों के माल के साथ गलत तसर्रुफ करना, यतीमों का माल हड़प कर लेना, यतीमों का माल नाजायज तौर पर खा लेना, इस तरह की जो हरकतें चलती थी अरब दुनिया के अंदर, उस पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सख्त ममानात आई। मिसाल के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती ही अहसन, देखना यतीमों के माल के करीब भी नहीं आना सिवाय अच्छे तरीके से, यानी अगर बतरी के अहसन बहुत अच्छे खुश उसलूबी के साथ उसके माल के साथ अगर आपको कारोबार वगैरह करना है तब तो ठीक है, वरना यतीमों के माल के करीब ना आओ। क्यों? इसलिए कि बस यतीमों के माल के करीब आओगे तो फिर उसका कोई सरपरस्त नहीं है, तो उसको हड़प करोगे, उसको तुम खाओगे और नाजायज तसर्रुफ करोगे। अल्लाह तआला ने फरमाया कि अगर अच्छे तरीके से मामला करना है तो यतीम के माल के करीब आओ वरना मत आओ। ऐसी दूसरी आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नल लदीन याकुलून अमवाल अल्यताम ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा व सयसलून सईरा, जो लोग यतीमों का माल बातिल तरीके से खाते हैं, नाहक तरीके से खाते हैं, दरअसल वो अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहे हैं और कयामत के दिन जहन्नम के अंदर दाखिल होंगे। ये सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से यतीमों के बारे में, ताकि यतीमों के माल के साथ कोई गलत तसर्रुफ न कर सके, यतीमों के माल के साथ कोई खिलवाड़ न कर सके। जब इस बारे में इस तरह की आयतें नाजिल हुई तो जो लोग यतीमों की कफालत करते थे, देखरेख करते थे, उनके माल को अपने माल के साथ कारोबार में लगाते ताकि उनका माल बढ़ जाए, ये लोग घबरा गए। सोचा कि इतनी सख्त आयतें उतर रही हैं कि यतीम के माल करीब नहीं जाना है, बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको करना है तो करो। तो सोचा इन्होंने कि कुछ ना कुछ कमियां हो जाती हैं, यतीमों के माल के साथ कोई गलत हमारा रवैया हो गया या हमारी तरफ से कुछ कोताही हो गई, कुछ नाइंसाफी हो गई, जुल्म हो गया, तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ सख्त अजाब दिया जाएगा, जहन्नम में डाला जाएगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि बातिल तरीके से माल ना खाओ, पता नहीं कहीं गलती हो जाए तो हम
हलाल तरीके से ही चाहते हैं, लेकिन कहीं कोई चीज बातिल तरीके से अगर हमने खा लिया तो फिर अल्लाह तबारक तआला फरमाता है कि तुम जहन्नम की आग अपने पेट में भर रहे हो, क़यामत के दिन जहन्नम में जाओ। घबरा गए, डर गए, और डरते ही सारे यतीम, सारे लोग जिनके पास कोई यतीम था, जिनकी कफालत में कोई यतीम था, इन लोगों ने अपने यतीमों के साथ फौरी तौर पर रवैया बदल दिया। उसका खाना अपने खाने से अलग कर दिया, उसका पीना अपने पीने से अलग कर दिया, और उसका जो रहन सहन था उसको अलग कर दिया, सब अलग थलग कर दिया कि भाई ताकि एकदम सब अलग रहे, कहीं भी आपस में खल्त मल्त होने की वजह से कोई गलत मामला हो जाए, होने का डर ना हो, कोई नाइंसाफी या जुल्म या बातिल या नाहक होने का कोई डर ना रहे, ऐसा लोगों ने कर दिया। इस पर मामला क्या हुआ कि अब यतीम जो पहले सरपरस्ती महसूस करते थे, अपने बड़े के साथ, एक बड़े के साथ रह करके अपने आप को सेफ महसूस करते थे, और सोचते थे कि हमारे सर पर कोई हाथ फेरने वाला है, हमसे अच्छी तरह बात करने वाला है, हमारे साथ बैठ करके खाना खाने वाला है, या हमें अपने साथ बैठ के खाना खिलाने वाला है, इस तरह की जो कैफियत थी वो बदल गई। लोगों ने खाना पीना सब अलग कर दिया। अब हुआ ये कि खाना पक भी गया साथ में, तो खाना अलग कर दिया, अलग बर्तन में पानी अलग कर दिया, ये आप पियेंगे ये आप खाएंगे, हमने अपना खा लिया, इस तरह से बांट दिया करते थे। अब वो यतीम ने अगर खा लिया तो खा लिया, नहीं खाया तो खाना खराब हो गया, फेंक दिया गया, जाये होने लगा। ये हदीस इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई, तब अल्लाह तबारक तआला ने उस पर ही आयत करीमा उतारी। इस तरह की सूरत हाल पैदा हो गई तो आकर के सहाबा ने सवाल किया, जो यतीमों की परवरिश करते थे, देखरेख करते थे, वो भी आए, और बाद यतीम भी जो थे जो बातचीत कर सकते थे, उन्होंने भी आकर के शिकायत की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह का मामला हो रहा है, और उन्होंने कहा कि इस तरह अल्लाह के कलाम की आयतें उतर गई हैं तो हमें डर लगता है कि यतीम के साथ कोई गलत मामला ना हो जाए, इसलिए हमने खाना पानी सब अलग कर दिया, जिसकी वजह से ये नौबत आ गई, खाना खराब हो जाता है और वो कभी खाया गया कभी नहीं खाया गया तो वो ज़ाय हो जाता है। तो हम बताइए अल्लाह के नबी यतीमों के साथ कैसे रहें, कैसे रहे, पहले से रह रहे हैं लेकिन मामला अब कुरान करीम की आयत में इतनी सख्त मतलब ताकीद आई हुई है तो हमें समझ में नहीं आता कि हम कैसे यतीमों के साथ मामला करें, कैसे उनके साथ रहन सहन। उस पर ही आयत करीमा उतरी, ये लोग आपसे यतीमों के बारे में पूछते हैं कि यतीमों के साथ रहन सहन कैसे करें, मामला कैसे करें। कुल इस्लाहुल लहुम खैर, आप उनसे कह दीजिए कि उनकी इस्लाह करना बेहतर है। इस्लाह माल की इस्लाह करना, माल की इस्लाह, माल को सुधारना, माल को बचाए रखना, माल को कारोबार में लगा करके उसमें बढ़ोतरी करना, ये सब इस्लाह के माने में, जैसा कि मुफस्सिरीन ने अपनी तफसीरों में इस बात को लिखा हुआ है। तो अल्लाह फरमाता है ये बेहतर है, तुम्हें ये तो करना है। अल्लाह फरमाता है इन तुखादितुहुम, और अगर तुम उनके साथ मिलजुल करके रहते हो, घुल मिलकर रहते हो, खाना पीना रहना सहना सब कुछ साथ में रखते हो, तो इसमें कोई आयब की बात नहीं है, कोई हरज की बात नहीं, वो तुम्हारे भाई हैं, तो अपने भाइयों को अपने साथ में रखो, तुम उनके साथ में रहो, साथ में पकाओ खाओ खिलाओ, इसमें कोई हरज की बात नहीं, उनकी सवारी तुम भी इस्तेमाल करो, कभी अपनी सवारी पर तो उसको भी सवार करके लेकर ले जाओ, इस तरह अगर रहते हो तो तुम्हारे भाई हैं, इसमें मना नहीं किया गया। मना ये है कि तुम्हारी तरफ से यतीमों के ऊपर कोई ज्यादती नहीं होनी चाहिए, जुल्म नहीं होना चाहिए, उनके माल को ज़ाय नहीं किया जाना चाहिए, ये चीज होती है। अब देखा जाता है कि अगर बाप के पास कोई बच्चा छोटा है यतीम है तो फिर रिश्तेदारों की तरफ से कहीं ना कहीं बसावकात देखने में आती है, या कोई पड़ोस में है या कोई ताल्लुक का आदमी है तो सोचता है कि मौका है, चलो उसके पैसे का उसके माल का इस्तेमाल कर लिया जाए, अपना फायदा हो जाएगा, तो उसके बाद खूब दे देंगे। इस तरह से बहरहाल तसरुफ करने की बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं, जबकि एक बड़ी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी भी है तो यतीमों के साथ गमखारी हमदर्दी और उनके साथ नरमी और शफ़क़त का मामला करती है, तो कफालत करती है, सरपरस्ती करती है, उनकी तालीम उनकी तरबियत देख रेख, इतना अच्छा मामला होता है कि बस औकात वो अपने बाप की कमी महसूस नहीं करता है। ऐसे भी अल्हम्दुलिल्लाह लोग मौजूद हैं, तो बड़ी फजीलत भी है, बड़े अच्छे लोग भी हैं, और कहीं ना कहीं इस तरह की कमियां उस वक्त भी थी और आज भी कहीं ना कहीं मौजूद हैं। अल्लाह फरमाता वल्लाहु यअलमुल मुफ्सिदा मिनल मुस्लिम, ये है असल में अहम नुक्ता। अल्लाह फरमाता अल्लाह खूब जानता है कि मुफ्सिद कौन है मुस्लिम कौन है, यानी यतीमों के माल को कौन उसको बढ़ाने के लिए जायज तरीके से कारोबार करने के लिए उसको इंसाफ के साथ उसका हक देने के लिए कौन उसके माल को इस्तेमाल करता है, और कौन फसाद करने के लिए यानी माल को तबाह करने के लिए जाये करने के लिए कौन काम कौन उनके मालों को अपने माल के साथ मिलाता है, अल्लाह तबारक तआला खूब जानता है। तो जो इस्लाह के लिए अपने माल के साथ यतीम के माल को मिलाएं उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है, तो बेहतर है, ऐसा तो होना ही चाहिए। हाँ, जो लोग गलत करेंगे अल्लाह तबारक तआला जानता है कि गलत करने वाले हैं। अल्लाह फरमाता है कि वलौ शा अल्लाहु लअअनतकुम, अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहता तो तुम्हें मशक्कत में डाल देता,
यानी तुम्हें उनके साथ घुल मिलकर नहीं रहने देता, बिल्कुल अलग थलग रखता। और तुम्हारा मामला यतीमों के साथ, यतीमों का मामला तुम्हारे साथ, जिस तरह से अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो तुम्हारे भाई हैं, घुल मिलकर रह सकते हो, अगर अल्लाह चाहता तो तुम्हें मुश्किल में डाल देता, साथ में उठना बैठना खाना पीना सब मना कर देता, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला तुमने तुम्हारे साथ और यतीमों के साथ ये नरमी की है कि अल्लाह फरमाता उनके साथ घुल मिलकर रहने में कोई हर्ज की बात नहीं है। अगर किसी ने एक लुकमा ज्यादा खा लिया, किसी ने एक घूंट ज्यादा पी लिया, सवारी पर कुछ देर ज्यादा सवार हो गया, तो इसकी वजह से कोई गुनहगार नहीं हो जाएगा, तुम्हारे भाई हैं और तुम उनके साथ घुल मिलकर रह सकते हो। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाहा अज़ीज़ुल हकीम, बेशक अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा गालिब है और बड़ी हिकमत वाला है। हिकमत है इसके अंदर के यतीमों के साथ हमें मामला करने का हुक्म दिया गया, उनके माल को अपने माल के साथ मिलाकर कारोबार करने और उनके माल को बढ़ाने का अल्लाह ताला ने मौका दिया, यतीमों की सरपरस्ती और उनकी कफालत, ये सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत से हैं। और अगर कोई गलत करता है तो अल्लाह तबारक व तआला गालिब है, कोई ये ना समझे कि हम यहाँ आज यतीम के साथ गलत करके निकल जाएंगे और दुनिया की पूंजी जमा कर लेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ से, अल्लाह की गिरफ्त से बच जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला हर तरह से गालिब है, ताकतवर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें यतीमों के बारे में, अल्लाह के नबी ने फरमाया आना व काफिरुल यतीम का हातैनी फिल जन्नत, अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं और यतीम की कफालत करने वाला, यतीम की देखरेख करने वाला कयामत के दिन जन्नत में ऐसे होंगे जैसे दोनों उंगलियां साथ में हैं, ऐसे ही मैं और यतीम की कफालत करने वाला, यतीम की देखरेख करने वाला कयामत के दिन जन्नत के अंदर ऐसे ही साथ में होंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत में, आपकी रिफाकत में, आपके साथ साथ जन्नत में जाने की फजीलत उस शख्स को हासिल है तो यतीमों की कफालत करता हो, उसकी देखरेख करता हो। ऐसे अल्लाह करीम अस्सई अलल मर अलल अरमला वल यतीम, अल्लाह करीम ने फरमाया एक बेवा के लिए कोशिश करने वाला, उसके खाने पीने, उसके खर्चे, उसकी देखरेख की कोशिश करने वाला, ऐसे यतीम की देखरेख करने वाला जो भी है, मैं और वो कयामत के दिन इस तरह से जन्नत में होंगे। तो फजीलत में यतीमों की बहुत सारी हदीसें आई हुई हैं। यतीमों की दरअसल देखरेख करना ये बहुत अहम बड़ी जिम्मेदारी है और दरअसल एक सरपरस्ती का और अपने अख्तियार से, अपनी ताकत से, मेरे भाइयों एक बेसहारा बच्चे जो यतीम है, इस सरपरस्ती से महरूम है, उसको उसके सर पर बाप जैसे हाथ का शफकत, बाप जैसी शफकत का हाथ फेरना और उसकी देखरेख करना ये बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ी फजीलत की चीज़ है। हम और आप पढ़ते हैं कुरान करीम की आयतों को तो जहाँ भी माल खर्च करने का जिक्र आता है उसके अंदर मसाकीन है, फुकरा है, यतीम है, बेवाएं, इस तरह जिक्र आता है। हदीसों के अंदर भी इस बात की दलील है कि यतीमों के साथ अच्छा मामला होना चाहिए, उनके साथ जो नाहक होता है उससे बहरहाल बचना चाहिए क्योंकि सख्त अजाब है, जहन्नम की वही है, धमकी है। और वो हराम दाना जो एक भी रुपया कोई शख्स अमदन वक्सदन जान बूझ करके किसी यतीम का खा लेगा, दरअसल में पेट में जहन्नम की आग भरेगा और कयामत के दिन जहन्नम की आग में दाखिल होगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ोजल हमें और आपको यतीमों की कफालत और सरपरस्ती की तौफीक अता फरमाए। हमारे आसपास, हमारे पड़ोस में, हमारे रिश्तेदारों में अगर कोई बच्चा अच्छी यतीम है तो हमें चाहिए कि हम उसकी देख रेख करें और अल्लाह तबारक व तआला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में जो कुछ फजीलत आई हुई है उसे हासिल करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबी मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।